नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मानस हेल्प में। मेरा नाम है मानस कुमार पंडा और आप लोग देख रहे हैं मानस हेल्प। आज हम नई पीसी का बिल्ड करेंगे जिसकी कीमत है 4,02,000 रुपए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सारे कंपोनेंट्स हमारे पास आ चुके हैं। तो सबसे पहले करते हैं हम अनबॉक्सिंग, उसके बाद हम बिल्ड करेंगे। सबसे पहले जो कैबिनेट हमारे पास आया है लियान ली 011 डायनेमिक एक्सेल, जो कि बहुत ही बेहतरीन कैबिनेट है। पावर सप्लाई आया है वो है आसोस का ROG थोर 1200 वाट का प्लैटिनम है। जापानीज टेक्नोलॉजी के साथ आता है और बेहतरीन, कोई भी इसके साथ आप GPU CPU चला लीजिए, हैवी पावर है, बेस्ट है। उसके बाद जो हमारे पास है मदरबोर्ड, बहुत ही दमदार मदरबोर्ड है जो कि है आसुस का ROG मैक्सिमस Z690 हीरो, जो कि बहुत ही बेहतरीन कड़क माल है। ये प्रोसेसर वो है सबसे प्यारा अभी का तो हीरो ही है, जो है इंटेल का i9 12900K। और ये जो है अभी का जबरदस्त प्रोसेसर है। कुछ भी कर लीजिए इसमें, आप एडिटिंग कीजिए, कोई भी आपका अपना ऑफिस का काम है, कुछ भी कीजिए, गेमिंग कीजिए, सबके लिए बेहतर है। तो इसको ठंडा करने के लिए हमने लिए हैं आसोस का ROG Ryujin 360 RGB का लिक्विड कूलर है। ये भी जबरदस्त लिक्विड कूलर है, सारे लिक्विड कूलर में ये बेस्ट है। और इसमें जो हमने रैम लिए हैं वो है DDR5 किंगस्टन फ्यूरी का रेनेगेड 6000 मेगाहर्ट्ज का 16 GB का 2 किट है। इसमें जो हमने मेमोरी यूज किए हैं वो है M.2 NVMe SSD, जो है सीगेट के फायर कूड़ा, और ये 4 TB का है। इसकी जो स्पीड है रीड एंड राइट की वो है 7300 मेगाबाइट पर सेकेंड। इसमें जो हम फैन लगाए हैं वो है लियान ली के SL120 RGB यूनि फैन है। ये जो है 7 फैन किट है। 3 फैन हम लगाएंगे बैक में और नीचे लगाएंगे 3 फैन, साइड में जो है 1 फैन लगाएंगे। हाँ, इसमें स्क्रू सी है। ये कुछ केबल मैनेजमेंट के लिए कुछ हैं और इसमें कुछ क्लैंप्स वगैरह हैं। कुछ मैनुअल गाइड है। इसमें लिखा है थैंक यू फॉर योर परचेज। ये देखिए क्या लुक्स है। ये रहा आपका लियान ली का 011 डायनामिक एक्सेल कैबिनेट। तो देखते हैं इसके अंदर क्या है। ये यहाँ से ऐसे खुलता है, फिर यहाँ पे एक बटन को ऐसे करने से और ये खुल गया। बड़े आराम से खुलना होता है और ये ग्लास भी खुल जाएगा। इसको आराम से संभाल के रखिए। ये फ्रंट का ग्लास है, ये भी खुल जाएगा ऐसे। ये जो है बैक का, ये भी खुल जाएगा। ये भी खुल गया। देखिए इसमें 2 ठो फिल्टर है, ऊपर एक फिल्टर है और इसका नीचे भी एक फिल्टर है। यहाँ पे इसका पावर बटन है और यहाँ पे USB पोर्ट है। इसको साइड में रखते हैं। ये रहा इसका सील। तोड़ते हैं इसका सील, ऐसे खुलेगा।
और इसके अंदर ये निकल रहा है क्या, और इसमें एक बुकलेट है, कुछ केबल मैनेजमेंट के कुछ सामान हैं, एक लोगो है, इसमें ये है केबल पावर सप्लाई का, इसमें है पूरा केबल मैनेजमेंट का जत्था, ये है सारे केबल मैनेजमेंट का जत्था। ये है PHU ASUS ROG का सारे केबल्स, इसके अंदर भी ढेर सारे केबल्स हैं। इसको रख देते हैं साइड में। इसके अंदर निकलेगा हमारा ASUS ROG थोर 1200 वाट का प्लैटिनम, पूरी तरह से जापानीज टेक्नोलॉजी से बना हुआ। यहाँ पे एक LED लाइट जलेगा, कितना वो पावर कंजप्शन कर रहा है वो दिखाएगा। ASUS ROG मैक्सिमस हीरो का मदरबोर्ड, ये रहा इसका सील पैक, इसे कटिंग करते हैं। ये निकला हमारा मदरबोर्ड। इसमें 3 स्लॉट्स होते हैं NVMe के, और 2 स्लॉट्स इसके अंदर होते हैं। अगर आपको एडिशनल करना है तो कर सकते हैं। और इसके अंदर कुछ लोगोस वगैरह हैं, और ये है यूजर मैनुअल गाइड बुकलेट, और इसके अंदर से ये सारे हैं इसको रखते हैं साइड में। ये रहा सील इसका, यहाँ से कटिंग करते हैं, ये खुल गया। ये निकला भाई सोने का देने वाला अंडा। इसके अंदर ये रहा हमारा i9 का प्रोसेसर। ये रहा हमारा ASUS का लिक्विड कूलर, ये रहा इसका सील पैक। ये रहा इसका लिक्विड कूलर। इसमें है फैन, किंगस्टन का, वाह क्या राम है, किंगस्टन फ्यूरी के ये 2 रैम की किट है। बहुत ही जबरदस्त है। और ये रहा सीगेट फायर पड़ा के NVMe, यहाँ से सील कटा। बुकलेट्स हैं, ये रही हमारी फायर कुड़ा की
और टीवी M.2 NVMe। ये खोलते हैं फैन। केबल्स हैं और ये 3 है यूनिफैन और उसका एक कंट्रोलर है ये।
तो दोस्तों चलिए हम लेने चलते हैं ग्राफिक्स कार्ड। ग्राफिक्स कार्ड होता है पीसी का दिल, क्योंकि बिना ग्राफिक्स कार्ड के ना कोई आवाज आएगा, ना बिना ग्राफिक्स कार्ड के कोई इसमें बढ़िया वाली पिक्चर आएगी, ना आप गेम खेल सकते हैं, ना बढ़िया से एडिटिंग कर सकते हैं। तो ये जो जीपीयू है, ग्राफिक्स कार्ड, ग्राफिक्स प्रोसेसिंग यूनिट, उसको लेने के लिए हम चलते हैं वेस्ट बंगाल। तो ये हुआ हमारा गाड़ी स्टार्ट और चलते हैं। तो दोस्तों हम जो है अपना ग्राफिक्स कार्ड लेने के लिए नीलोत्पल भाई साहब और कुणाल भाई साहब के दुकान में, माइक्रो सेंटर बहुत ही अच्छा दुकान है, बहुत बड़ा दुकान है, बहुत ही अच्छे प्राइस में दे रहे हैं। और मैं उड़ीसा से आया था इतना दूर। नीलोत्पल भाई साहब और कुणाल भाई साहब मेरे लिए दुकान को खुले रखे और बहुत अच्छे प्राइस में देते हैं और सब कुछ आपको मिलेगा। जो भी आप लोग YouTube से सर्च करते हैं कि हमको पीसी कैसे बनाना है, क्या क्या करना है, तो आपको यहाँ पर पास में वेस्ट बंगाल में पूरा वो अपना दे देते हैं लोकेशन, और आराम से आप जो है यहाँ से आकर के अपना कोई भी पीसी का पार्ट बिल्ड करके ले सकते हैं, या भी आप कोई भी पार्ट ले करके अपना पीसी बना सकते हैं। और मैंने ये लिया हूँ जो है बहुत ही बेहतरीन जो है 3090 Ti का वल्कन 24 GB का। बहुत ही ज़बरदस्त इन्होंने जब दिया तो मेरे को बहुत ही खुशी लगा, और बहुत ही अच्छा आदमी है और बहुत ही अच्छे शॉप है।
ये भाई साहब हमारे यहाँ पे कार्ड लेने के लिए उड़ीसा से आया है। थैंक यू भाई साहब, पहले बार हमको हमारा दुकान के में आने के लिए। और दूसरा है, हमारा जो दुकान है ये है कोलकाता में चांदनी चौक में। आ जाइएगा। हम नंबर तो भाई साहब के पास को आपको मिल ही जाएगा, वहीं से फ़ोन करके आ जाइए, जो भी आपको चाहिए हम आपको दे दें। थैंक यू दादा, कोलकाता में आने के लिए अपना शोरूम में। व्हेनेवर आपको अगर कभी भी कुछ भी रिक्वायरमेंट हुआ, जो आपका वीडियो देख के आएगा उनको भी कोई रिक्वायरमेंट हुआ, हमको फ़ोन कर लीजिए। आपको बेस्ट प्राइस एश्योर्ड और जेन्युइन प्रोडक्ट एश्योर्ड, ये दोनों हम एश्योरेंस दे रहे हैं। ये आ चुका है हमारा ग्राफिक्स कार्ड, जो कि है कलरफुल का आई गेम का वल्कैन GeForce RTX 3090 Ti 2022 का है। फोकस करो भाई। ये एक यूजर गाइड है। वाह, इसके अंदर है ग्लोव्स, जिसको हम पहन के काम करेंगे ताकि गंदा ना हो हमारा ग्राफिक्स कार्ड। और ये हमारा जो है 3 पिन का केबल जो लगेगा उसमें। ये हमारा निकला ग्राफिक्स कार्ड, और यहाँ पर इसकी सील लगी है। कुछ ऐसा है हमारा ग्राफिक्स कार्ड। ये देख लो 3 फैन वाला। ओहो, एक स्टैंड है, पेचकस है। अच्छा, ये स्टैंड रखा रहेगा। तो दोस्तों, सारे कंपोनेंट्स जो है हमने अपने पीसी में बिल्ड कर चुके हैं, ग्राफिक्स कार्ड भी लगा चुके हैं। तो आखिर में जो है हम टेस्ट करने की बारी है। हम टेस्ट करते हैं अपना पीसी कैसे चलता है, ग्राफिक्स कार्ड कैसे चलता है, और जो है मॉनिटर में डिस्प्ले किस प्रकार आता है। तो चलिए टेस्ट करते हैं।
तो दोस्तों हमारे मॉनिटर आ चुका है और हमारा जो है पीसी बहुत बढ़िया तरीके से चल रहा है। और कुछ इसमें चला के देखते हैं चलता है कि नहीं, आवाज़ कैसी आती है।